सही तो है यार, मजाक ही तो बन के रह गया हूं मैं। कमी लोगों में नहीं, कमी मुझ में है, तभी तो लोग छोड़कर चले जाते हैं। कोई साथ नहीं देता मेरा, सब टाइम पास कर जाते हैं। मैं सबकी फीलिंग्स की कदर करता हूं, पर कोई मेरी कदर नहीं करता। मैं सबको समझता हूं, पर कोई मुझे नहीं समझता। किसी के जाने से जिंदगी खत्म तो नहीं होती,